हलब के अमीर अल अजीज का फरमान आप तक पहुंचाने आए हैं सुलेमान शाह। सुन रहा हूँ। हमारी जिस जमीन पर तुमने हीले बहाने से जबरी तौर पर कब्जा कर लिया है वो 3 रोज के अंदर खाली कर दो। अगर ऐसा ना किया तो तुम्हारी सरखुबी के लिए लश्कर तैयार है, जो आंधी तूफान की तरह तुम पर टूट पड़ेगा सुलेमान शाह। ये तुम्हें आखिरी तंबीह है। इस खेमे में तो कोई बहुत अहम शख्स रहता होगा। एक औरत कह दे, बहुत खतरनाक। उस बेदीन के लश्कर में कितने सिपाही हो? सिर्फ महल की हिफाजत पर मामूर मुहाफिजों की तादाद भी हमारे सिपाहियों से ज्यादा है बाबा। भाई माशाअल्लाह, जन्नत जैसी सरजमीन मिली हमें तो। रात से लीबियों को खौफ और दिन में अल अजीज का। अल अजीज को कायल करने की कोई राह निकालनी होगी हमें। साहब, मेरे भाई का कबीला सल्जुकों की सरहद के साथ रहता है। उनसे मदद क्यों नहीं तलब करते? वो तो जान भी दे सकते हैं आपकी खातिर।